हाय। आज की इस वीडियो में हम लोग सीपीयू सीपीयू को साफ करना सीखेंगे, कैसे इसको क्लीन किया जाता है। क्योंकि इसमें देखिए कुछ ऐसी प्रॉब्लम है, जैसे ये सीपीयू चलते चलते रुक जाता है या फिर इसका और भी कंपोनेंट से जो हीट होता है, तो इसको थोड़ा सा हम लोग सफाई करेंगे। क्योंकि इसमें ज़्यादा धूल होता है तो एयर पास नहीं हो पाता है, तो कूलिंग की प्रॉब्लम आती है। तो क्या होता है कि सीपीयू हीट होने लगता है, जिसकी वजह से कंप्यूटर स्लो होता है या फिर चलते चलते बंद हो जाता है। इस तरह की बहुत सारी समस्याएं आने लगती हैं। आइए हम लोग पहले देखते हैं कि हम लोग को कैसे कैसे क्लीन करना है। ठीक है, आप भी अपने सीपीयू को क्लीन कर सकते हैं घर पे। बस आपके पास इस तरह से एक टूल बॉक्स होना चाहिए खोलने के लिए, उसके बाद एक ब्लोअर होना चाहिए, उसके बाद एक आपके पास इस तरह से कोई साफ करने के लिए ब्रश होना चाहिए, और थोड़ा सा पेट्रोल रखेंगे। उसके बाद एक रबर रखेंगे। इस तरह की चीज़ें रख करके आप घर पे ही सीपीयू साफ कर लेंगे। वैसे कहा जाए तो कंप्यूटर का कोई भी पार्ट्स इतनी आसानी से ख़राब नहीं होता है, लेकिन आप कहीं दुकान पे लेके जाएंगे तो दुकानदार आपको ये बता देंगे कि नहीं ये ख़राब है, वो ख़राब है, बता के आपको पैसा भी जो बता देंगे आपको मानना पड़ेगा और पैसा आपसे ले लेंगे। लेकिन कंप्यूटर के पार्ट्स जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, आप जितना साफ सफाई करके चलाएंगे उतना अच्छे से चलेगा। तो आइए हम लोग पहले इसको ओपन करते हैं और क्लीन करते हैं। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए इसको हम ओपन करते हैं। ठीक है, देखिए सबसे पहले तो कपड़ा लेकर के इसको थोड़ा सा हम साफ कर देते हैं, ऐसे थोड़ा सा देखने में ठीक ठाक रहेगा। ठीक है, ये हमने इधर साफ कर दिया। अब इसके बाद जो है हम थोड़ा इसको ओपन करते हैं। इसको भी थोड़ा सा हम क्लीन कर देते हैं। एक ही बार क्लीन कर देंगे, बार बार क्लीन करने की समस्या नहीं रहेगी। ठीक है, अब इसके बाद देखिए इसमें मदरबोर्ड जो लगा है, इसको पहले हमको निकालना पड़ेगा बाहर। ठीक है, उसके बाद बारी बारी से इसमें ब्लोअर मारेंगे। पहले इसका वायर उखाड़ते हैं। देखिए इस तरह से वायर उखाड़ेंगे, आराम से उखाड़ना है, ऐसा ना है कि हम तो अनुभव है हमको, आप आराम से ही उखाड़िएगा कोई वायर। ठीक है, इस तरह से देखिए वायर निकाल दिए पहले। उसके बाद मदरबोर्ड को खोलते हैं। ये देखिए हमारा मदरबोर्ड ओपन यहाँ से खुल गया है। अब मैं इसको बाहर निकाल लेता हूँ। ठीक है, और इसके बाद थोड़ा सा मैं सीपीयू में ब्लोअर मार देता हूँ, जिसमें बहुत ज़्यादा धूल हो गया है। पहले इसको मैं एक साइड रखता हूँ। धूल मार दिया हमने, थोड़ा सा इसको कपड़ा से साफ कर देंगे, क्योंकि कुछ धूल ऐसा होता है कि एकदम से जम जाता है, तो ब्लोअर से साफ नहीं होता है। ठीक है, ठीक है, अब ये हमारा सीपीयू क्लीन हो गया है। अब हम इसको एक साइड रख देते हैं। अब हम लोग अब ये देखिए हमारा है मदरबोर्ड। ठीक है, मदरबोर्ड, प्रोसेसर यहीं पे लगा है, ये है रैम, दो रैम लगा हुआ है। ठीक है, एक चीज़ और बता दें, कभी कभी सिस्टम में कुछ दिक्कतें आती है, कभी कभी सिस्टम चालू नहीं होता है या चालू होता है तो सही से काम नहीं करता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि रैम जो डबल अगर लगा है तो एक रैम निकाल देना चाहिए। क्योंकि अगर डबल कंपनी का अगर रैम लगाते हैं तो दोनों रैम की फ्रिक्वेंसी अगर मैच नहीं करती है, तो उस कंडीशन में भी आपके सिस्टम में प्रॉब्लम आती है। तो एक रैम उखाड़ कर एक बार चेक कर लेना चाहिए। ठीक है,
फिलहाल तो मेरा सब ठीक है, अभी इसमें सफाई की ज़रूरत है। देख रहे हैं बहुत ज़्यादा धूल हो गया है इसमें, मैं इसको सफाई करने की कोशिश कर रहा हूँ। पहले तो मैं इसका फैन ओपन कर देता हूँ, निकाल देता हूँ यहाँ से स्क्रू से। ये देखिए हमने यहाँ से ओपन कर दिया, देख रहे हैं बहुत ज़्यादा इसमें धूल हो गया है। देख रहे हैं इसमें बहुत ज़्यादा धूल है, यहाँ पे भी धूल हो गया है। इसको हम लोग को सफाई करना है, क्योंकि अगर धूल ज़्यादा इस पे जमा रहेगा तो इसमें जो है हीटिंग का प्रॉब्लम हमेशा बना रहेगा। ये कूल हो ही नहीं पाएगा, ठंडा हो ही नहीं पाएगा, तो ये आपका सीपीयू ठंडा कर ही नहीं पाएगा, तो आपका सीपीयू वर्क नहीं करेगा अच्छे से। तो ज़्यादा हीट होगा तो आपका सीपीयू काम नहीं करेगा ढंग से, तो आपका पीसी हैंग करेगा, रुकेगा। ठीक है, तो इस तरह की समस्याएं आती रहेंगी, बार बार बंद होगा। तो पहले इसको हम साफ़ कर लेते हैं खोल के, इसका प्लेट भी निकाल लेते हैं। ये थोड़ा सा पुराने वर्जन का कंप्यूटर है, मदरबोर्ड है। ठीक है, ये हमारा रैम है, रैम पहले निकाल लेते हैं, एक साइड रख लेते हैं। उसके बाद ध्यान रहे, पहले एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि अभी देखिए इधर पूरा एकदम धूल जमा हुआ है, एकदम धूल जमा हुआ है। तो ये नहीं कि पहले अपना ये प्रोसेसर नहीं उखाड़ना है, ये हमारा प्रोसेसर है। प्रोसेसर उखाड़ के अगर धूल मारेंगे तो इसके अंदर इतना पतला पतला पिन होता है कि अगर जैसे ही ब्रश चलाएंगे वो पिन मुड़ जाता है, तो आपके प्रोसेसर के लिए दिक्कत होगा। ठीक है, तो सबसे पहले धूल साफ करेंगे, फिर उसके बाद प्रोसेसर खोलेंगे। ठीक है, पहले इसका हम धूल ब्रश से साफ करेंगे। ठीक है, इस तरह का ब्रश होना चाहिए आपके पास। इसे क्लीन कर लेना है, थोड़ा सा ब्लोअर मार देते हैं। अब थोड़ा सा ये हम प्रोसेसर ओपन कर रहे हैं। ठीक है, ये हमारा देखिए प्रोसेसर है, इसमें भी थोड़ा सा कुछ कचरा लग गया है अंदर से, देख रहे हैं तो कुछ नमी आई है लग रहा है। ठीक है, देख रहे हैं सफ़ेद सफ़ेद सब लगा हुआ है यहाँ पे। ठीक है, तो इसको साफ करें, शायद कैमरा में नहीं आ रहा होगा। ये देखिए हमारा बहुत पतला पिन है, यहाँ पे दिखाई बहुत पतला पिन है। अगर कोई भी पिन अगर गलती से इधर उधर घूम गया तो फिर आपके प्रोसेसर के लिए दिक्कत होगा। ठीक है, इसी वजह से मैं बता रहा था कि अगर ब्रश मारते तो ये पिन मुड़ जाता। बहुत पतला पिन है और बहुत नरम है, ठीक है, नाजुक है ये। ठीक है, फिलहाल तो हम पहले प्रोसेसर निकाल कर साफ कर देते हैं, इसको फिलहाल एक साइड रखते हैं। ठीक है, पहले प्रोसेसर साफ करेंगे। ये उस पर जो देखिए सफ़ेद जो लगा ये कूलिंग पेस्ट है। हमारे पास फिलहाल कूलिंग पेस्ट नहीं है, कूलिंग पेस्ट अगर रहे तो ज़रूर लगा दीजिएगा। अगर नहीं है तो मार्केट से 10 रुपये का कूलिंग पेस्ट आता है, लगा के इस पे लगाएंगे। उसके बाद जब फैन पे लगाएंगे तो इस तरह तो ये देखिए बराबर चिपका होता है। तो इसमें का जो हीट होता है, गर्मी होती है, ये क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, कूलिंग पेस्ट थोड़ा रहता है तो आसान रहता है, अच्छा रहता है। तो ध्यान रहे कि जब भी आप साफ़ करें तो कूलिंग पेस्ट एक मार्केट से ले लीजिएगा। फिलहाल मैं इसको साफ़ कर दे रहा हूँ। अब देखिए प्रोसेसर को थोड़ा साफ़ करेंगे रबर से। ठीक है, रबर थोड़ा सा ये होना चाहिए, थोड़ा सा साफ़ रहेगा रबर तो ठीक रहेगा। इस तरह से साफ़ कर लेंगे। ठीक है, अब इसको हम थोड़ा सा साफ़ कर देते हैं, हल्का हल्का से मारना, ऐसा नहीं कि एकदम रगड़ दीजिए अच्छे से। इस तरह से साफ़ कर देते हैं। ये हमारा प्रोसेसर साफ़ हो गया है। ठीक है, अब इसको जैसे का तैसे मैं बताया था उसी तरह से मदरबोर्ड में लगा देना है। ठीक है,
एक बात याद रहे कि ये कभी भी आप प्रोसेसर को उल्टा नहीं लगा सकते। देखिए ये दोनों साइड कटा हुआ है, और कटा हुआ है तो यहाँ पे देख लीजिएगा किधर बैठेगा, तो ये इधर बैठने के लिए दिखाया हुआ है, ठीक है। तो ये ऐसे बैठेगा। आप कोई भी कंपोनेंट, कोई भी पार्ट्स कंप्यूटर का उल्टा नहीं लगा सकते। सबके लिए एक अलग से जैक जो है उसका ऐसा सिस्टम बनाया गया है, कट दिया रहता है कि वो आप सीधा ही बैठा पाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम देखिए इसको लगा देते हैं। अब ये हमारा पहले क्लीन हो गया, ठीक है। सिर्फ प्रोसेसर वाला काम हो गया है। अब थोड़ा मदरबोर्ड को साफ कर देते हैं। तो पहले तो इस पर ब्रश मार देते हैं, पहले सबसे पहले जो धूल है साफ हो जाए। पहले धूल साफ हो गया। अब उसके बाद थोड़ा सा पेट्रोल से इसको धो देते हैं, कहीं अगर कार्बन रहता है तो थोड़ा सा सही हो जाता है, साफ हो जाता है। पेट्रोल है ये, जब भी धोइएगा पेट्रोल से ही धोइएगा, डीजल से मत धो दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि पेट्रोल तक थोड़ा जल्दी उड़ जाता है, नमी नहीं आता है इससे। ये हमारा मदरबोर्ड क्लीन हो गया है, ठीक है। अब इसके बाद फैन को साफ करेंगे, ठीक है। इसको एक साइड रख देते हैं। अब ये देखिए हमारा फैन, सीपीयू फैन, इसको साफ करना है। देखिए बहुत ज़्यादा इसमें धूल है, ठीक है। तो पहले इसको हम ब्लोअर मारते हैं एक साइड। देखो, अब देखिए इसके अंदर तो हाथ हम लोग डाल नहीं सकते हैं, लेकिन कुछ हद तक ये साफ हो जाता है ब्लोअर मारने से। थोड़ा सा कपड़ा वपड़ा मार देते हैं और अच्छे से साफ हो जाए। देखिए हमने सीपीयू का फैन जो है साफ कर दिया है, ठीक है। अब इसके बाद इसको एक साइड रखते हैं। ये देखिए रैम है, रैम को थोड़ा साफ करते हैं, देखिए, ठीक है। ये दो रैम है, DDR2 का रैम है। अब इसको रबर से साफ करते हैं, हल्का हल्का साफ करेंगे, ठीक है। रबर से ही साफ करेंगे तो अच्छे से कार्बन साफ हो जाएगा, नहीं तो और किसी चीज़ से साफ मत कीजिएगा, ठीक है। रबर से अच्छे से बेटर साफ होता है। तो ये हम साफ कर देते हैं इसको। ये साफ हो गया। उसके बाद इस तरह इसको भी साफ कर देते हैं, ठीक है। अब ये देखिए दोनों साइड से हमने रैम को साफ कर दिया, ठीक है। अब ये रैम हमारा साफ हो गया है, ठीक है। रैम साफ हो गया। अब पहले यहाँ पर क्या करते हैं, फैन को कस देते हैं इसमें। फैन को कस देते हैं, फिर उसके बाद धीरे धीरे सब कट लगाते हैं। फैन को जब भी कसिएगा, अगर किसी किसी में देखिए कसने वाला आता है, किसी किसी में जैक सिस्टम होता है, तुरंत लगाइए बैठा देते हैं, पकड़ लेता है अच्छे से। लेकिन कसने वाला हो तो अच्छे से कसिएगा, ताकि ये सीपीयू से, प्रोसेसर से चिपका रहेगा। अगर चिपका रहेगा तभी उसी प्रोसेसर का हीटिंग जो है एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है ना। तो जितना अच्छे से पकड़ा रहेगा प्रोसेसर को, उतना अच्छा ऑब्जर्व करेगा, हीट नहीं होगा, ठीक है। तो इसको अच्छे से कसिएगा। ये देखिए मैंने सीपीयू जो है
सीपीयू फैन कस दिया है। ठीक है, फैन का कनेक्शन कर देता हूँ मैं यहीं पर, बगल में ही है इसका कनेक्शन। कनेक्शन हो गया। अब इसके बाद रैम को लगा देता हूँ बारी बारी से। रैम देखिए कभी भी उल्टा नहीं लगेगा। अगर मैं उल्टा लगाना चाहूँगा तो देखिए ये देखिए ऐसे ये सीधा है। अगर मैं जैसे ऐसे लगाता हूँ देखिए, तो ये जो कटा हुआ भाग है देखिए ये इधर आ जा रहा है, और जो लगाने वाला सिस्टम यहाँ पे आ रहा है, देख रहे हैं ना, ये बैठ नहीं पाएगा। तो इसी वजह से जब भी रैम लगेगा तो सीधा ही लगेगा। तो देखिए मैं इस तरह लगाऊंगा तभी ये लगेगा। ठीक है, इसे अच्छे से दबा दीजिएगा, बैठ जाएगा। ठीक है, ये हमारा रैम लग गया। ठीक है, ये हमारा मदरबोर्ड प्रोसेसर रैम ये रेडी हो गया, क्लीन हो गया। ठीक है, और हमने पहले से ही अपना कैबिनेट साफ करके रखा हुआ था। अब हम इसमें कसते हैं। अब ये मदरबोर्ड में अब ये देखिए हमने यहाँ पर कस दिया है। ठीक है, एक चीज़ अब यहाँ पर देखिए वायर लगाना है हमको। ठीक है, ध्यान दीजिए, यहाँ पर देखिए हमारा पैनल का वायर पैनल दिया हुआ है। ठीक है, जो आप लोग पावर का केबल लगाते हैं, जैसे पावर बटन ऑन करने के लिए जो केबल होता है वो यहीं पे लगेगा। उसके बाद यहीं पे सीपीयू का जो लाइट जलता है वो यहीं पे लगेगा सब कुछ। ठीक है, तो ये पैनल है, यहाँ से हम लोग का लाइट और पावर रिस्टार्ट का कनेक्शन देना होता है। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर जो देखिए यूएसबी का दिया हुआ है, यहाँ पे लिखा भी रहता है यूएसबी का। ठीक है, और यहाँ पे ऑडियो का है। ठीक है, तो इसको कभी आप कंफ्यूज मत होइएगा, इसको अच्छे से कनेक्शन कर लीजिएगा। ठीक है, बताऊँ, देखिए। ये हो गया हमारा कनेक्शन। इसी तरह से हम लोग यूएसबी का दे देंगे, ऑडियो का दे देंगे। देखिए कोई भी उल्टा नहीं लगेगा, ध्यान दीजिए। अब ये देखिए यूएसबी का कनेक्शन है, यूएसबी का पोर्ट का है। ठीक है, वायर। और ये आपका ऑडियो का वायर का है, दिया हुआ है। अब देखिए ध्यान से देखिए, इसमें कुछ अंतर दिख रहा है आपको। यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पे कोने में एक होल नहीं है। और यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे एक छोड़ करके यहाँ पे होल नहीं है। तो इसी तरह से आप कोई भी उल्टा नहीं लगा सकते, जब भी लगेगा ये सीधा ही लगेगा। ठीक है, ये हमारा हो गया सीपीयू कैबिनेट का कनेक्शन मदरबोर्ड से हो गया, जो वायर होते हैं सब वो हो गया। अब ये देखिए हमारा एसएमपीएस का वायर है पावर का, ये हम लोग मदरबोर्ड में देते हैं। ठीक है, ये हो गया। उसके बाद ये हमारा हार्ड डिस्क का है, ये हो गया हमारा कनेक्शन। ठीक है, अब ये हमारा सीपीयू क्लीन होकर रेडी हो गया है। ठीक है, अब इस तरह से आप जब भी घर में आपको क्लीन करना हो, घर पर क्लीन करना हो, तो आप सीपीयू को क्लीन कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारा सीपीयू जो है क्लीन होकर रेडी हो गया है। ठीक है, थैंक यू।